तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा, फटाखा कैसे बनाया जाता है। जो फटाखा आप और आपके बच्चे यूज करते हो, फटाखा इस तरह तैयार किया जाता है क्योंकि दीपावली का समय है दोस्तों, आपको पता होगा। तो दोस्तों इस महिला के चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये जो आइडिया है फटाखा बनाने को कैसा लगा। बहुत ही कम समय में देख सकते हैं फटाखा किस तरह से तैयार किया जा रहा है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि फटाखा कौन कौन यूज करते हैं। आप देख सकते हैं कितने कम समय में महिला फटाखा को बना रही है और देख सकते हैं बुजुर्ग इंसान महिला इस तरह का फटाखा बना कर तैयार की जा रही है। इसकी पैकिंग भी आपको देख कर जाना होगा, इस तरह का फटाखे का पैकिंग आखिर कैसे किया जाता है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए और देख सकते हैं इस तरह से फटाखा को पैकिंग की जाती है और ये मार्केट में बेच दिया जाता है। इसका प्राइस हो जाता है 500-1000 रुपये के बीच में फटाखा बिकने वाला फटाखा है, बहुत धमाकेदार फटाखा। तो दोस्तों चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कीजिए।